गाइस वेलकम बैक हो गया अनदर गेमिंग वीडियो। तो आज हम खेलने वाले हैं कार फॉर सेल सिमुलेटर। तो ये मैं अपनी जिंदगी में पहली बार खेलने वाला हूँ कार फॉर सेल सिमुलेटर। आपको पता ही होगा एंड पता ही होगा आपको। तो ये तो अभी क्या करते हैं। गाइस मेरे पास अभी पीसी वीसी या कुछ नहीं है, तो ये मोबाइल में खेल रहा हूँ। एंड डेकोरेशन में जाकर इस पे जाकर क्या लिखे जीरो भी नहीं लिख सकता है, तो हमारे चैनल का नाम लिखेंगे ना। तो चलिए ये तो लिखिए, ये ऐसे लिखिए। ओके कर लिया। दिल को लगाओ अपने पास लगाओ। तो अभी कह रहे हैं ट्रैवल मतलब है नहीं। तो एक बात मैं बताना भूल गया कि मैंने इस गेम में हैक लगाई है। कैसे आप हैक कर सकता है। हाँ, मैं देखो ग्राउंड ऐसा बैकग्राउंड है। और ठीक है ओपन ओपन ओके। तो पहले ही मैंने ऐप ओपन कर ली। मेरा तो अभी हम ट्रेवल करने वाले हैं। कार मार्केट ओपनिंग है। तो गैस कमेंट करना कि गेम कैसे चल जाती है। बाय फर्स्ट कार। ओके फर्स्ट कार फर्निश दिखा रहे देख। फ्रंट ड्राइव रिसीव कितना का दे 3209 रुपीज। बार्गिन करके देखते पावर देगा पूरे 3000 कर 3000 यस। वैसे हम अभी वो कौन सभी है। ओके जी ओके जी देखा। अब चलो मैं यहाँ से बहुत सारी गाड़ियाँ खरीद करने वाला हूँ। ये तक देखना कौन सी कार है। तेल की जरूरत है अपने की तरह 25,000 अरे 20,000 दे। देखते हैं क्या 20,000 में ये मानता है कि ना। दे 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 ये अबे यार। तो 25 में गया तो 20,000 नहीं दे रहा तो 22,000 फाइनल कर दे। फाइनल 22,000 ओके डन डन। मस्टैंग इसे भी कर दिया मस्टैंग को लिया और ओ माय गॉड ये कौन मस्टैंग भी मस्टैंग जो नाम दो ये भी से रिपेयर यार 22,000 तो इंग्लिश में 20,000 ले रहा तो दे ओके कार को भी रिपेयर किया तो रिपेयर बैठ गया कैन ये नहीं खाते यार ये तो भी है। अरे छोड़ और ये रिपेयर आ गई यार। रुपये वाली पे क्या रखा है ये तो उधर देखो भाई मस्टैग दोबारा मस्टैग
14% डैमेज ब्लाटरी ये कार को अच्छी है यार ये देखो 0 टाइम लग गया है नहीं ये मस्त है सुपर है यार भूल गया सुपर कितने परसेंट 5 डैमेज है ओ ये 68,500 36 होगा यार ओके ये तो यार सुपर है यार बाकी में हमसे शॉट 64,000 क्या देगा शॉट दे दी तो कम कम ही दे दिया चलो छोड़ आज भी नहीं वो कहानी है क्या अरे बोला गया मतलब अब जिसका हम घर वाले होते हैं क्या अरे होगा ना कर लेंगे पाई कर लेंगे यहाँ तो घर पे मिल गया एक हम देखो ये मामा ये क्या है कर लिए नहीं यार इसका नहीं यार ये भाई भाई के बोलो अच्छा हाउस में यार 60,000 हाय बाय और यार घर है बाय देखो मारा घर और काम नहीं क्या है उधर तो है नहीं यार इसमें मस्तेंगे ना मस्तेंग लग रही है मस्तेंग नहीं सुपरा लग रही है मुझे ये कौन सी ये दो सुपरा ये मस्तेंग मस्त मस्त वीवो और ya está करता दिया सब प्लीज ओके मिल गई कार कार मिल गई अब एक कार ले सकता हूँ तो ये या तो ये दूसरा शिक्षा है यहाँ भाई शिक्षा बहुत ले ली और डैमेज बहुत है यार अभी भी पता यार ये सिर्फ सस्ती मिल रही नहीं आया सस्ती तो मिल रही है किसी जो 50,000 रुपये ये 50,000 इसका बता रहा है की बात करते हैं आप बोलो कभी और पहले तो ऐसा दूध कितने दिएगा आप दूध कितने देते हैं तेरे पहले चलकर वहाँ पे जाकर वहाँ पे कितने मुलाकात होते हैं सर कितने आपसे जो भी बोलूँगा मैं पहली बार खेल रहा हूँ वीडियो में ये मैंने एक दो बार खेली हुई है लेकिन पता नहीं कितने महीने हो गए ना महीने हो गए नहीं खेली नहीं है हाँ बात अब याद आई खेली नहीं है मैंने इसे मैंने वीडियो में देखा है कौन सी वीडियो थी वो हाँ टेक्निकल कॉमर्स को आप सब जानते होंगे वो काश को मैं बनाता हूँ उससे देखता था जब तक ये कार होंगे तो मैं इन कारों को सेल्फ लगा दूँ बहुत
मैं कभी याद नहीं हो गया क्या आदत यार बात नहीं है मुझे फिर इसमें बोल तुझे तेरी नहीं थी जल्दी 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 यार फेल कर लगाना है इनको तो आप देख सकते हैं कि इसमें कितनी पैसा है अपने पास यार पैसे की कमी पड़ी है बैंक यार चलो जल्दी करें बस जल्दी लगा है हमको हम तीनों में थोड़ी रहेंगे अगर नया घर देखो तीन बताइए क्या एक जैसे
यार नहीं यार हटा मत कैसे यार देखो तो इसकी एक बुरी बात ये है ना कि अभी तो मेरा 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 काम कर रहा है उनका आदित्य तो मेरा बुरा तो तो इस बार तो यार उन्होंने कैसा करे तो ठीक है तो कंप्यूटर क्या करता है देख लो बाकी कुछ कर रहा है क्या तुम्हारे में क्या क्या अभी तक जो भी यूनिफॉर्म प्राइस गई सारी गई क्या भाई ये भी देख लो ओ रश देख लो भाई देख लिया भाई देखो तो वही यार रश इतनी रश देख लो यार कितनी है यार जैसे ही पैसे मेरी रश अच्छी बात ये लो अपना यार आ गया चलो
33,000 का रिजल्ट। हमने 156,000 मनी स्पेंड किया, मतलब खर्च किया मनी, एंड 229,000, 33,000 का आज हमारा घाटा हुआ था। How to make and तो गाइस अभी सुबह हो चुकी है, सुबह यहाँ से गाड़ियाँ खरीद करके जाते हैं। हमारे ग्राहकों की यार क्या कल ये तो गाइस अभी ये हमने खरीदी, ये कौन सी अच्छा हाँ ये डैमेज थी यार, बहुत डैमेज थी। तो यहाँ पे लगा देते हैं, ये नहीं बेबी, चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, और कोई बात धोखा रखी है, देखते हैं और मार्केट प्लेस ओपन है यार, मुझे मार्केट प्लेस इज ओपन नाउ। ओह माय गॉड, एक से एक भरकर गाड़ियां आएगी। ये देखो, ये देखो, डैमेज है थोड़ी बहुत, एक पहुंच ठीक है, और इसे नया ऑफिस जल्दी करो यार, दे दो कर दो यार, रोटी साफ कर लो, बोल दो रब में नहीं अब कभी बना अब जल्दी करो यार। यार जल्दी ठीक करिए, कौन सी याद नहीं, अभी कौन सी याद, अभी क्या कौन सी याद है, चलता है। गाइस यार सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट कर लो प्लीज यार, क्या यार आपको।
कर लो, गेम क्या हो जाएगा। आप सपोर्ट करते ही नहीं है मेरे को कंप्यूटर के बारे में। सपोर्ट करते हैं आप, आपका भी, आपका भाई यार। चलो सपोर्ट कर लो, क्या हो जाएगा आपको यार। ओके, डोंट वरी, क्या ही कर सकते हैं, क्या ही कर सकते हैं। जब तक भाई सपोर्ट कर लोगे क्या हो जाएगा। चलो जल्दी करो यार, इन पे इनको शेयर पे लगा दूं। तो फिर यार बंद कर कौन सा अच्छा लगेगा। ये ये ओ माय गॉड, ये भी अगला, ये था। ये ये तो दिखा भी नहीं यार। ये ये अच्छा नहीं लग क्या हो गया है। आज पहले बताया कि ये ओबीसी क्लास करती है, मुझे ये एपिसोड भी नहीं वो निकली आ रहा। जहाँ तक मुझे पता है कि वो वही कौन सा होता ही होता है, रहता है। तो आगे कर दिया था ये तो देखा। ये मेरे याद देखा बहुत पहले भेजना है कि जैसे हमारे ग्राहक भर रहे हैं ना, तो देखो सेट बैठी है मेरा ठीक है।
मैंने तो देखा देख लो आजकल भाई देखो इधर अपनी सेम प्राइस। मैंने 1,70,000 डाला था, 1,70,000। आज मैं 1,52,000 पता नहीं किसी लेके आया था। आपकी बॉय का ट्रेलर देख लो। हमारे गिराज की तो बात ही अलग यार। नहीं फिर हो गई, चलो भाई अपने भाई ये टैलेंट देख लो। तो सपोर्ट भी नहीं करते, सपोर्ट भी कर रहा है कोई सपोर्ट कर लो। तो अभी चलो जल्दी चलते जल्दी करते हैं, जल्दी करो यार। खासिया गई जल्दी। ओके हम इनको सेल पे लगा रहे हैं। बढ़िए क्योंकि सही से मानते नहीं। आज के लिए इतना ही। अब हम मिलेंगे अगले गेमिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय टाटा टाटा। और हाँ हमारे चैनल ब्रो गेमिंग राजा को सब्सक्राइब कर लो। अब हम मिलेंगे अगले गेमिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय टाटा खुदा।